बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। टुडे विल स्टार्ट 8th लेक्चर ऑफ वायरलेस नेटवर्क कोर्स। इन टुडेज लेक्चर लेट्स सी द आउटलाइन ऑफ टुडेज लेक्चर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल रिव्यू द प्रीवियस लेक्चर विच वॉज लेक्चर नंबर 7, वट वी हैव सीन इन दैट लेक्चर, एंड देन वी विल स्टार्ट टुडेज कॉन्टेंट्स। टुडेज टॉपिक इज एवोल्यूशन इन वायरलेस सेलुलर नेटवर्क्स। इन दैट वी विल सी दैट what are the different generations of wireless cellular networks. Starting from the first generation, we will have a brief introduction to the previous generation, which was zero generation, and then we will look at the first generation, what cellular systems were standardized in the first generation. First generation is basically analog system, and which has different standards. The most common standard was NMT, Nordic Mobile Telecom, telecom. In that, it was basically provided for the Nordic countries like Switzerland, Eastern Europe, Russia, and Netherlands. And then we will look at some brief introduction to AMPS and AMPS Advanced Mobile Phone Systems, which was basically developed for in the United States. And then we will have brief introduction to total access communication system, TACS, which is basically used in some parts of the Europe like United States, Ireland, and Japan. And then we will see that what were the limitations of the first generation and why we need to evolve the existing systems. So the first generation systems were evolved to second generation systems. In second generation, we will see that what we have gained from the previous systems and what are the new features added in the second generation systems. So in the second generation cellular networks, first of all, we will look at the most popular worldwide standard GSM, Global System Wireless Communication. And after that, we will have a brief look of IS-136, Interim Standard 136, which is basically used in the United States. GSM, all of these systems are basically the systems of second generation are basically digital systems. This is the main difference between the previous generation 1G and 2G. And then we will look at IS-95, which is basically a CDMA based system. The previous two systems, GSM and IS-136, these are basically TDMA based systems. Normally we can refer them as TDMA systems. And then this IS-95 is basically based on the CDMA technology. So we have seen what is CDMA, what is TDMA. So we have seen different multiple access techniques in the some previous lectures. And then we will summarize today's lecture. We will not look for the third generation or beyond third generation or fourth generation in today's lecture. Most probably we will cover these topics in the next lecture. So in the previous lectures, lecture number 7, we discussed about first CSMA, means carrier sense multiple access, and we said that why we need to have CSMA. Basically there were some limitations in the Aloha protocol, which was the first technique used for multiple access techniques in the wired system. Aloha basically hota hai ki user ke paas jab bhi data aata hai wo immediately jo hai wo लिंक पे जो है वह सेंड करता है, रिगार्डलेस कि ऑलरेडी अगर उस पर ट्रांसमिशन हो रही है नहीं हो रही है, तो इसकी वजह से कुलियन के चांसेस जो है बहुत ज़्यादा होते हैं। और इसमें जो है प्योर अलोहा में हमने देखा था कि उसमें जो है वो थ्रूपुट आपकी जस्ट 18% ऑफ द चैनल कैपेसिटी थी। तो इसके बाद इसके डिफरेंट वर्जन से स्लॉटेड अलोहा, रिजर्वेशन बेस्ड अलोहा, सो ये हमने जो है 6th लेक्चर में देखे थे। 7th लेक्चर में हमने देखा कि जो रैंडम एक्सेस टेक्निक, जिसमें कि पहले अलोहा है फिर कैरियर सेंस मल्टीपल एक्सेस है, हमने CSMA को बेसिकली डिटेल में डिस्कस किया। CSMA बेसिकली इसकी ज़रूरत क्या थी, तो उसकी ज़रूरत यही थी कि अलोहा जो है बेसिकली विदाउट लुकिंग एट द स्टेटस ऑफ द लिंक इट इमीडिएटली स्टार्ट ट्रांसमिटिंग। सो ये सर कुलिजन से अवॉइड करने के लिए, उससे बचने के लिए हमने जो है वो CSMA टेक्निक जो है वो डेवलप की थी। CSMA में जो है हम ये कहते हैं कि यूज़र जो है ट्रांसमिशन से पहले कैरियर को सेंस करता है कि अगर उसमें ऑलरेडी कोई ट्रांसमिशन हो रही है नहीं हो रही है। अगर तो ऑलरेडी उस पर कोई ट्रांसमिशन हो रही हो तो फिर जो अपनी ट्रांसमिशन जो है वो डेफर करता है अनटिल के चैनल जो है दोबारा से आइडल नहीं हो जाता। CSMA के डिफरेंट वर्जन हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किए थे। उसमें सबसे पहले कहा कि नॉन प्रसिस्टेंस CSMA टेक्निक। नॉन प्रसिस्टेंस में ये होता है
कि चैनल यूजर जो है वो चैनल को सेंस करता है, और अगर तू आइडल हो ट्रांसमिट कर देता, और अगर चैनल बिजी हो तो उस वक्त जो है हम बैकअप एल्गोरिथम यूज करते हैं, जो अपना बैकअप टाइम जो है उसको डिसाइड कर उतने टाइम के लिए जो है वो वेटिंग मोड में चला जाता है, और जब उसका टाइमर जो है वो खत्म हो जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है, फिर दोबारा आके चैनल को सेंस करता है, और अगर दोबारा बिजी हो फिर दोबारा से अपना टाइमर जब रन करता है। तो इस तरह से चैनल चाहे बिजी हो चाहे आइडल हो, उसका जो टाइमर है बेसिकली वो उतने टाइम के लिए स्टार्ट हो जाता है, और जब एक्सपायर तो दोबारा आके यूजर जो है वो उसको चैनल को एक्सेस करता है। उसके बाद हमने सेकंड जो उसका वर्जन था वो परसिस्टेंट CSMA। परसिस्टेंट CSMA ये है कि यूजर अगर तो चैनल आइडल है फिर तो ट्रांसमिट करता है, अगर यूजर अगर चैनल बिजी है तो उस केस में ये होता है कि बैकअप टाइमर रन करता है और बैकअप टाइमर को जो है वो फ्रीज कर लेता है। जब तक चैनल बिजी रहता है उसका टाइमर फ्रीज रहता है, जब चैनल दोबारा से आइडल होता है तो फिर अपना टाइमर जो रन करता है। तो इस तरह से कंटिन्यूसली जो है चैनल को सेंस कर रहता है, जब उसका चैनल जो है बिजी होता है अपने टाइमर को फ्रीज कर लेता है, और जब चैनल आइडल हो जाता है तो फिर टाइमर को रन करता है। तो इस तरह से जो टाइम एक्सपायर होता है बेसिकली ये जस्ट आइडल टाइम होता है, ना कि उसके बिजी मोड में। तो उसके बाद थर्ड वर्जन था वो वन परसिस्टेंस, के यूजर जो है वो वन प्रोबेबिलिटी के साथ अपना पैकेट या फ्रेम जो है वो ट्रांसमिट करता है विदाउट लुकिंग एट द चैनल। और फिर हमने कहा पी परसिस्टेंस, ये फोर्थ वर्जन है। पी परसिस्टेंस ये है कि पी प्रोबेबिलिटी के साथ जो है यूजर पैकेट सेंड करता है, और इसमें यानी कि वन माइनस पी प्रोबेबिलिटी के साथ अपनी ट्रांसमिशन को डेफर करता है। तो ये थे फोर डिफरेंट वर्जन ऑफ CSMA। वायरलेस सिस्टम में जो है वो CSMA की जो टेक्निक है बेसिकली वो हम कोलिजन अवॉइडेंस की सूरत में यूज़ करते हैं। अगर हम इथरनेट में देखें तो इथरनेट में बेसिकली हम कोलिजन डिटेक्शन टेक्निक यूज़ करते हैं, जिसको कि हम कहते हैं CSMA/CD। तो उसमें क्या होता है कि कोलिजन डिटेक्ट करते हैं, और अगर कोलिजन होती है तो फिर अपनी ट्रांसमिशन को डेफर करते हैं। इसलिए कि वायर्ड ट्रांसमिशन में सेंडर के पास जो है वो कैपेबिलिटी होती है कि वो चैनल को ट्रांसमिट भी करे और साथ साथ उसको सेंस भी करे या उसको रिसीव भी करे। तो इस तरह से अपने ट्रांसमिशन के दौरान ही जो है वो चेक कर लेता है कि अगर और कोई और ट्रांसमिशन है जिसकी वजह से कोलिजन हो गया, तो कोलिजन जो इमीडिएटली जो डिटेक्ट कर लेता है। लेकिन वायरलेस सिस्टम में बेसिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है कि जब आप ट्रांसमिटर कर रहे होते हैं तो आपका जो रिसीवर बेसिकली ऑफ रहता है, इसलिए कि एंटीना जो है रिसीविंग एंटीना जो एट द सेम टाइम जो है वो दूसरे सिग्नल जो है उसको रिसीव पिक नहीं कर पाता। तो इसलिए से हम कहते हैं कि कोलिजन डिटेक्शन बेसिकली वायरलेस नेटवर्क्स में पॉसिबल नहीं है। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं कोलिजन अवॉइडेंस। कोलिजन अवॉइडेंस में होता है कि हम ट्रांसमिशन करते हैं लेकिन कोलिजन से जितनी कोशिश हो सके हम उसे अवॉइड करते हैं। तो अवॉइड के लिए ये इसमें जो एल्गोरिथम है CSMA/CA का वो ये है कि यूजर जो है वो जब उसके पास कोई फ्रेम होता है तो वो स्टार्ट करता है ट्रांसमिशन, और अगर ट्रांसमिशन के लिए जो कंटेंट करता है, और अगर तो चैनल जो है वो आइडल है फिर इस आइडल के डिटेक्ट करने के बाद जो एक इंटर फ्रेम स्पेस IFS अमाउंट ऑफ टाइम जो है वो वेट करता है कि चैनल स्टिल आइडल है। ये है बेसिकली कोलिजन अवॉइडेंस कि इतना टाइम मजीद वेट करता है, हो सकता है कि उस टाइम के दौरान कोई और चैनल जो कोई और नोड जो है चैनल एक्सेस करना शुरू कर दे या ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दे। तो इसलिए हम कहते हैं कि हम जो चैनल जब डिटेक्ट करते हैं आइडल मोड में तो फिर IFS अमाउंट ऑफ टाइम जो है हम वेट करते हैं, और फिर उसके बाद दोबारा चेक करते हैं, अगर स्टिल चैनल आइडल है तो फिर हम ट्रांसमिशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर जो है वो आइडल IFS के वेट करने के बाद अगर चैनल जो है बिजी सेंस होता है तो फिर जो है अपना बैक ऑफ मोड में चला जाता है, और बैक ऑफ मोड में जो है वो वेट करता है। वेट ये बेसिकली ये है प्रसिस्टेंट मोड में वेट करता है कि जब चैनल जो है वो आइडल होता है तब जो उसका टाइमर रन करता है, जब चैनल बिजी होता है तो वो डेफर करता है। तो इस तरह से जो है इसका एल्गोरिथम जो है वो इस तरह से वर्क करता है। CSMA/CA के बाद हमने जो है फिर देखा कि स्प्रेड स्पेक्ट्रम क्या होता है। स्प्रेड स्पेक्ट्रम बेसिकली जो है एक ऐसी टेक्निक है जो कि अभी कमर्शियली अब यूज़ होना शुरू हुई। ये बहुत पहले से जो है मिलिट्री एप्लीकेशन में यूज़ हो रही थी, इसलिए कि इसमें एंटी जैमिंग या इंटरसेप्शन की जो है वो पोटेंशियल होने की वजह से ये मिलिट्री में यूज़ होती रही है। लेकिन अभी रिसेंटली जो है अब ये कमर्शलाइज हुई है। इसमें ये होता है नॉर्मली जो आपके चैनल में जब एरर्स आते हैं नॉइज़ आता है तो नॉइज़ एक फ्रिक्वेंसी सिलेक्टिव फेडिंग की सूरत में होता है बाज़ अवकात।
तो उस कैसी सिलेक्टिव फेडिंग से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि एक नैरो बैंड सिग्नल के बजाय हम वाइड बैंड सिग्नल में अगर ट्रांसमिशन करें तो फिर जो नैरो बैंड में जो नॉइज आता है सिलेक्टिव फेडिंग की वजह से, वो जो है सिर्फ एक पार्ट ऑफ द ट्रांसमिशन को जो है वो इफेक्ट करेगा। तो इसलिए जो है हम क्या कहते हैं कि आपके जो नैरो बैंड सिग्नल होता है उसको जो है हम वाइड बैंड में जो है स्प्रेड कर देते हैं, और वाइड बैंड स्प्रेड करने के बाद जो है हम जो सिग्नल होता है बेसिकली वो इम्यून टू जैमिंग होता है, उसमें आप सिग्नल को जैम नहीं कर सकते। इसलिए कि आप एक पार्ट ऑफ द फ्रिक्वेंसी तो आप उसको इंटरसेप्ट या उसको जैम कर सकते हैं, लेकिन जो इंटायर स्पेक्ट्रम है उसको आप जो है वो जैम नहीं कर सकते। तो इसलिए जो है अब ये ज़्यादा कॉमनली यूज़ हो रहा है। इसकी बेसिकली दो टेक्निक्स हैं, एक है फ्रिक्वेंसी होपिंग स्प्रेड स्पेक्ट्रम, दूसरा है डायरेक्ट सीक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम। फ्रिक्वेंसी होपिंग ये होता है कि आपका जो स्पेक्ट्रम होता है उसको हम जो है वो जो आपका इनपुट सिग्नल होता है या नैरो बैंड सिग्नल होता है उसके करस्पॉन्डिंग जो आप उतने डिफरेंट जो उसको चैनल्स में डिवाइड कर लेते हैं, और डाटा जो आपका वो जब उन चैनल का स्पेक्ट्रम को डिवाइड कर लेते हैं, स्पेक्ट्रम को जब डिफरेंट चैनल में डिवाइड कर लेते हैं तो फिर आपका डाटा जो डिफरेंट होप से डिफरेंट चैनल्स पे जो है वो स्विच करता रहता है। इसीलिए हम कहते हैं फ्रिक्वेंसी होपिंग कि होप बाई होप जो है फ्रिक्वेंसी चेंज करता रहता है, और ये जो पैटर्न है कि जिसकी वजह से जिससे हम ये फ्रिक्वेंसी सिलेक्ट करते हैं बेसिकली ये रैंडम नंबर होता है, रैंडम सीक्वेंस होती है कि जिस बेस से हम डिसाइड करते हैं कि डाटा अब हमारा किस स्लॉट में या किस फ्रिक्वेंसी होप पे जो है वो ट्रांसमिशन होगा। तो इसीलिए इसमें भी आप देखें अगर यूजर एक पर्टिकुलर होप को अगर वो जैम कर लेता है तो आपके इंटायर डाटा को जो है उसको इंटरसेप्ट नहीं कर सकता। तो ये है फ्रिक्वेंसी होपिंग। अब फ्रिक्वेंसी होपिंग की बेसिकली भी दो टेक्निक्स हैं, एक थी स्लो फ्रिक्वेंसी होपिंग और दूसरा थी फास्ट फ्रिक्वेंसी होपिंग। स्लो फ्रिक्वेंसी होपिंग ये होता है कि आपका जो होपिंग का एक इंटरवल है कि कितने टाइम के बाद जो है वो डाटा जो है एक होप से दूसरे होप में जाएगा, वो इंटरवल जब सिग्नल की मॉड्यूलेशन लेंथ एक लेट्स अगर हम कहते हैं 1 बिट टाइम को अगर हम मल्टीप्लाई करें कि कितनी बिट्स या टाइम हम मॉड्यूलेट करते हैं तो वो जो ड्यूरेशन होता है लेट्स सपोज हम TS कहें, तो वो जो ड्यूरेशन अगर तो वो होपिंग ड्यूरेशन से कम हो तो फिर हम कहते हैं स्लो फ्रिक्वेंसी होपिंग। उसमें पॉसिबल होता है कि एक से ज़्यादा दफा सिग्नल जो है मॉड्यूलेट हो के आप एक ही होप में एक से ज़्यादा दफा ट्रांसमिशन कर रहे हैं। दूसरा केस है फास्ट फ्रिक्वेंसी होपिंग, उसमें यह कि आपका जो होपिंग ट्रेवल है वो इतना कम होता है कि एक मॉड्यूलेटेड डाटा सिग्नल जो है वो बेसिकली सिंगल होप में जो है वो नहीं जाता, वो मल्टी होप में जो है वो उसको आप ट्रांसमिट करते हैं। तो ये थी इसकी दो डिफरेंट टेक्निक्स। स्प्रेड स्पेक्ट्रम जो दूसरी टेक्निक है वो डायरेक्ट सीक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम। डायरेक्ट सीक्वेंस में ये होता है कि हम जो है वो ऑर्थोगोनल कोड्स डिफाइन करते हैं, और वो कोड्स जो है उससे हम डाटा को जो आप 1 बिट डाटा होता है उसका मल्टीपल चिप्स में जो है वो ट्रांसमिट करते हैं। यानी कि अगर लेट्स से के हमारा पैरामीटर है चिप्स के लिए तो सिंगल बिट को हम जो है वो के चिप्स में जो है वो ट्रांसमिट करते हैं। अब जितनी ज़्यादा के की वैल्यू होगी स्प्रेडिंग फैक्टर बेसिकली उतना ही ज़्यादा होगा, और आपके डाटा में जो जैमिंग एंटी जैमिंग इम्यूनिटी जो है उतनी ही ज़्यादा होगी। तो इसीलिए और जितनी ज़्यादा के की वैल्यू की बेसिकली आप उतनी ज़्यादा नंबर ऑफ़ यूज़र जो है वो उस पर सपोर्ट कर, या उतनी ज़्यादा पॉसिबल जो ऑर्थोगोनल कोड्स हैं वो उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए कोड्स होते हैं वो वॉश कोड्स यूज़ होते हैं। अब आपके जो डाटा बिट्स जब डाटा सिग्नल आता है इनपुट सिग्नल तो उसको जो आप जो कोड्स आपने डिफाइन किए हुए सुडो नॉइस सीक्वेंस कोड होते हैं उनको जो है आप इनपुट डाटा के साथ उनके एक्सक्लूसिव और ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, और एक्सक्लूसिव और ऑपरेशन के बाद जो डाटा आपका जो है वो ट्रांसमिट करते हैं, आप उसको कैरियर पर मॉड्यूलेट करके सेंड कर देते हैं। और इसी तरह से जब रिसीवर के पास डाटा पहुंचता है रिसीवर दोबारा से जो उस पर एक्सक्लूसिव और जो ऑपरेशन अप्लाई करता है और उसे इनपुट सिग्नल जो है उससे रिकवर कर लेता है। तो इस तरह से ये कोड्स हैं, ये हमने पहले फ्रिक्वेंसी होपिंग का ट्रांसमीटर और रिसीवर को सिंक्रोनाइज होना ज़रूरी है, यानी कि वो जो फ्रिक्वेंसी होपिंग की जो सीक्वेंस थी वो रिसीवर के पास होना ज़रूरी है। ये कोड्स हैं, यूज़र जिस कोड पर जो है वो ये हम जो चिप्स डिफाइन की हुई हैं वो कोड्स रिसीवर को बताना ज़रूरी है। तो इस तरह से हर यूज़र के पास जो है डिफरेंट कोड होगा और हर यूज़र डिफरेंट कोड को यूज़ करते हुए डाटा को जो है वो स्प्रेड करके भी भेजेगा। इस तरह से जो है वो इसमें नॉइज़ फिल्टरिंग कैपेबिलिटी ज़्यादा है और इसमें सिग्नल की क्वालिटी जो है वो इससे ज़्यादा बेहतर आप जो है रिसीव कर लेते हैं। तो ये थी स्प्रेड स्पेक्ट्रम टेक्निक्स। अब आज के लेक्चर में स्टार्ट करते हैं एवोल्यूशन ऑफ वायरलेस सेलुलर नेटवर्क्स के, सेलुलर नेटवर्क्स बेसिकली कैसे इवॉल्व हुए। इस सेलुलर नेटवर्क से पहले बेसिकली जो है पहले मोबाइल सर्विस प्रोवाइड की जाती रही है,
वो जो मोबाइल सर्विस थी बेसिकली वो हाई ट्रांसमिशन पावर यूज़ करते हुए जो है वो लंबे डिस्टेंस तक जो है वो ट्रांसमीटर रिसीवर जो है वो ट्रांसमिशन करते थे। तो ये नहीं कि उस बजाय इसके कि आप जो छोटे छोटे एरियाज में जो है वो अपने ट्रांसमिशन एरिया को डिफाइन कर लें, उसमें जो एक सिंगल ट्रांसमीटर या रिसीवर जो है एक लॉन्ग डिस्टेंस पर ट्रांसमिट करता था, और इस तरह से जो रिसीवर हैं ये आपके जो हैंडसेट से बेसिकली वो भी उतनी ही ज़्यादा पावर से जो है वो डाटा को जो है वो ट्रांसमिशन के लिए पावर यूज़ करते थे। तो इसीलिए कहें कि उनकी जो बैटरीज भी बड़ी थी, उनकी कॉस्ट थी वो ज़्यादा थी, उनके साइज़ ज़्यादा था। और अगर आप देखें जो कन्वेंशनल सिस्टम थे पहले वाले, उसमें जो नॉर्मली जो है 25 चैनल जो है वो अवेलेबल थे, और उन 25 चैनल्स उसमें जो ट्रांसमिशन रेडियस था वो बेसिकली 80 किलोमीटर था। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि एक 80 किलोमीटर्स के अराउंड जो है आप जो सिर्फ 25 यूजर जो है वो सपोर्ट कर देते हैं, कर सकते हैं। तो जैसे जैसे जो है वो इन सिस्टम की जो है वो कंजेशन भी बढ़ती गई या यूजर्स की डिमांड्स बढ़ती गई, तो एक ऐसे स्टैंडर्ड की ज़रूरत महसूस हुई कि जिससे कि हम इसके जो सिस्टम की जो कैपेसिटी जो है वो उसको बढ़ा सकें। तो इसी वजह से जो है सेलुलर सिस्टम जो है बेसिकली डिज़ाइन किए गए थे। सेलुलर सिस्टम कैसे वर्क करते हैं, इसमें तक आप पूरे एरिया को ये छोटे छोटे सेल्स में डिवाइड कर लेते हैं, और फिर हर सेल में जो एक बेस स्टेशन आप डिप्लॉय करते हैं, एक एंटीना होता है उस टावर के साथ अटैच, तो वो एंटीना जो सिर्फ अपने सेल के अंदर जो है वो ट्रांसमिशन करता है, और वो जो ट्रांसमिशन पावर थे वो उसके जो पहले कन्वेंशनल मोबाइल टेलीफोन सिस्टम थे उसकी नस्बत इनके जो पावर है वो बहुत कम यूज होती है। तो इस तरह से आप एक छोटे एरिया में जो है वो ट्रांसमिशन करते हैं, और फिर यूज़र फिर हर एरिया के बाद जो है वो इस तरह से आप जो डिफरेंट सेल डिफाइन करते हैं, हर सेल में एक बेस स्टेशन है। तो इससे ना सिर्फ आप जो है वो एक सेल में जो एक फ्रिक्वेंसी बैंड जो आप यूज़ करते हैं उससे एक छोड़ के दूसरे और सेल में आप सेम फ्रिक्वेंसी बैंड यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से जो फ्रिक्वेंसी की जो रीयूजबिलिटी है वो ज़्यादा बढ़ गई। तो ये बजाय इसके कि आप पहले सिर्फ 25 यूज़ करते, अब लेट्स से कि आप ट्रांसमिशन रेडियस 20 है और आप उसको जो है वो चार सेल्स में डिवाइड कर लें, जो 80 किलोमीटर का जो था उस एरिया उसको चार सेल्स में डिवाइड कर लें, तो इस तरह से आप बेसिकली जो है ना चैनल की जो कैपेसिटी है वो आप डबल कर सकते हैं। तो इसी तरह से सेलर नेटवर्क जो इस बेस पे जो है वो डिज़ाइन किए गए थे, उसमें जो एरिया का जो डिफाइन करने स्ट्रक्चर था बेसिकली सेल फॉर्म में था, उसके लिए जो है वो हेक्सागोनल सॉर्ट ऑफ एरिया जो हम उसके लिए डिफाइन करते हैं, और एक सेल के बाद एक सेल छोड़ के हर दूसरे सेल के बाद जो है वो सेम फ्रिक्वेंसी बैंड जो हम यूज़ कर सकते हैं, जबकि एडजेसेंट सेल्स में हम जो है सेम फ्रिक्वेंसी बैंड नहीं यूज़ करते। अब सेलुलर नेटवर्क की जो ज़्यादा फर्दर डिटेल्स हैं वो हम इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट फ्यू लेक्चर्स में उनको ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि हम कैसे सेल्स में डिवाइड करते हैं, या इसमें बेस स्टेशन की प्लेसमेंट क्या होती है, या हम पूरी डिटेल में इंशाल्लाह नेक्स्ट चंद एक लेक्चर्स में उसको जो है स्टार्ट करेंगे। तो अब ये जो सेलुलर नेटवर्क की जो है इसकी डिप्लॉयमेंट से जो है इतनी सक्सेस मिली सेलुलर नेटवर्क को के यूज़र्स ने जो है वो ये सोचना शुरू कर दिया कि सिर्फ जो वॉइस डाटा था, सिर्फ जो वॉइस कम्युनिकेशन जो सेलुलर नेटवर्क पे सपोर्ट की जा रही थी, क्यों ना इस पर जो है डाटा कम्युनिकेशन को भी सेलुलर नेटवर्क पे सपोर्ट किया जाए। तो इसके लिए जो है फिर डिफरेंट स्टैंडर्ड्स जो है वो डिज़ाइन किए गए। मसलन फॉर एग्जांपल जो है यूज़र्स की ये डिमांड थी कि हाई स्पीड जो है वो डाटा एक्सेस हो, हाई स्पीड डाटा ट्रैफिक जो है वो उसको सपोर्ट करनी चाहिए। तो या फिर ये है कि फाइबर ऑप्टिक्स कॉपर वायर्स हैं वो जो फिक्स पॉइंट के दरमियान जो आप ले करते हैं उनकी रिप्लेसमेंट में जो है वो वायरलेस ट्रांसमिशन हो जाए, ताकि ना तो सिर्फ ये वायर्स की जो कॉस्ट जो है वो बढ़ जाए बल्कि इसकी जो मेंटेनेंस जो है वो भी उससे जो हम अवॉइड कर सकें। या इसकी एक और एग्जांपल आप इस तरह ले सकते हैं कि होम्स में जो है या ऑफिस बिल्डिंग्स में जो है आप इतनी सारी बजाय इसके कि आप केबल डिफरेंट केबल जो है वो आप बिछाएं, आप उनकी जगह जो है आप स्मॉल रेंज शॉर्ट रेंज जो है आप वायरलेस सिस्टम जो है वो यूज़ कर सकें। तो उसकी जो सबसे अच्छी एग्जाम्पल है आजकल जो सिस्टम इवॉल्व है वो ब्लूटूथ है। तो ब्लूटूथ बेसिकली जो है पर्सनल नेटवर्क है कि एक पर्सन की वर्क स्पेस के अंदर जो है डिफरेंट डिवाइसेज जो एक दूसरे के साथ जो है वो कम्युनिकेट करते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट जनरेशन सेलुलर नेटवर्क्स। फर्स्ट जनरेशन सेलुलर नेटवर्क्स बेसिकली जो है वो एनालॉग सिस्टम थे। अब चूंकि जो इसके जो एवोल्यूशन है बेसिकली वो इस बेस पे है कि सिर्फ हम जो है वो टेलीफोन की जो रिप्लेसमेंट जो है वो उसको चाहते थे वायरलेस में, तो उसमें सबसे पहले जो हमारे पास जो मोबाइल वायरलेस सर्विस थी जिसमें कि यूज जो मोबाइल टेलीफोन यूज होते थे
उसके जो है यूजर्स की डिमांड बढ़ने के बाद जो है उसकी कैपेसिटी जो है वो कम जो है वो उसकी जो कैपेसिटी को जो ज्यादा इन्हांस करने के लिए इसमें एवोल्यूशन हुई, लेकिन स्टिल जो आपका जो डाटा रिक्वायरमेंट थी बेसिकली वो वॉइस फॉर्म में थी कि अभी जो है वॉइस कम्युनिकेशन उस पर पॉसिबल थी। तो वॉइस बेसिकली आपके एनालॉग सिग्नल की सूरत में जो है उसको मॉड्यूलेट करते थे और वो एनालॉग सिग्नल जो है वो उसको ही ट्रांसमिट करते थे। अब आप देखते हैं कि एनालॉग मॉड्यूलेशन बेसिकली जो है वो उसमें एरर्स को फिल्टर करना बहुत मुश्किल है, उसमें अगर एरर्स अपीयर होते हैं तो उसमें जो उनको जो है वो बेस्ट क्वालिटी से अचीव करना थोड़ा मुश्किल है बनिस्बत जो है डिजिटल सिस्टम के, उसकी जो हम नेक्स्ट डिटेल्स के देखेंगे। एनालॉग सिस्टम में जो है डिफरेंट जो एयर इंटरफेस स्टैंडर्ड्स जो है वो डिफाइन किए गए थे, उसमें जो सबसे पहला था वो NMT था, नॉर्डिक मोबाइल टेलीकॉम। बेसिकली नॉर्डिक मोबाइल टेलीकॉम जो इसके के नाम से लिया गया है नॉर्डिक कंट्रीज से, कि ये जो स्टैंडर्ड जो नॉर्डिक कंट्रीज में जो है वो उसके लिए स्पेसिफाई किया गया था, जिस तरह के स्विट्जरलैंड है, नीदरलैंड्स है, ईस्टर्न यूरोप है या रशिया है, तो इन कंट्रीज में बेसिकली यह स्टैंडर्ड वो यूज होता है। इसके मजीद डिटेल्स हम देखेंगे। फिर नेक्स्ट स्टैंडर्ड जो है एडवांस्ड मोबाइल फोन सिस्टम जो है वो डिज़ाइन किया गया जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में जो है वो उसको यूज़ किया। तो यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो NMT इक्विवेलेंट जो है जो नया स्टैंडर्ड डिफाइन हुआ था वो AMPS जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ने उसको यूज़ किया। फिर जो है वो टोटल एक्सेस कम्युनिकेशन सिस्टम एक स्टैंडर्ड जो है वो डिफाइन किया गया। बेसिकली ये जो है वो AMPS से है काफ़ी क्लोज सिस्टम है और ये यूनाइटेड किंगडम या और यूरोपियन कंट्रीज लेट्स से आयरलैंड है या जापान में इसकी डिफरेंट जो है वो वर्जन में यूज़ होता है। जैपनीज टोटल एक्सेस कम्युनिकेशन सिस्टम JTACs के नाम से, तो ये जो सिस्टम जो है वो इस तरह से स्पेसिफाई किए गए। फिर एक C450 था सिस्टम जो कि बहुत पॉपुलर नहीं हुआ, ये जर्मनी, पुर्तगाल या साउथ अफ्रीका में ये सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस कराया गया। रेडियोकॉम 2000 जो है वो फ्रांस में यूज़ हुआ और फिर उसके बाद जो है वो RMI जो है वो इटली में हुआ था। जापान में जो है वो और भी कुछ डिफरेंट स्टैंडर्ड जो है TZ801, TZ802, TZ803 जो है वो डिफरेंट स्टैंडर्ड जो है वो बेसिकली वो भी उसमें इंट्रोड्यूस जापान में करवाए गए थे। तो ये थी फर्स्ट जनरेशन में जो डिफरेंट स्टैंडर्ड्स आते हैं ये वो थे एनालॉग जो सेलर सिस्टम थे वो थे। अब अगर हम थोड़े सी डिटेल देखें इसके जो एवोल्यूशन की जो है, तो जिस तरह से आप स्लाइड में देख रहे हैं कि वायरलेस सिस्टम जो है वो बेसिकली कैसे इवॉल्व हुए, तो फर्स्ट जनरेशन जो कि आपकी एनालॉग स्पीच थी जो कि लोकल या इंटरनेशनल जो है उसकी सर्विस प्रोवाइड की गई थी, उसमें सिस्टम अभी हम जो डिस्कस कर चुके हैं NMT 450 या NMT 900 जो कि दो डिफरेंट NMT 450 के बाद NMT 900 जो है वो इंट्रोड्यूस कराया गया, इसलिए कि 450 में चैनल्स कम थे, 900 में चैनल्स जो है बेसिकली ज़्यादा प्रोवाइड किए गए, बैंडविड्थ ज़्यादा दी गई, तो इसलिए जो है वो उसमें नेक्स्ट स्टैंडर्ड उसमें वो आया। C450 थी, RTMS, टैक्स, ETACS, इन्हांस टैक्स जो था या JTAG, इस तरह से डिफरेंट सिस्टम जो है फर्स्ट जनरेशन। फिर सेकंड जनरेशन में जो है वो GSM सिस्टम आए, IS-136, IS-95 ये डिफरेंट सिस्टम थे। अब ये सिस्टम जो इतने पॉपुलर हुए कि लोगों ने जो है वो सिर्फ वॉइस के साथ साथ जो है वो डाटा ट्रांसफ़र के लिए भी जो डिमांड्स बढ़ती गई, तो उसके लिए जो है इन सिस्टम बेसिकली क्योंकि ये वॉइस के लिए डिज़ाइन किए गए थे, इनमें जो डाटा जो ट्रांसफ़र की जो स्पीड थी बहुत लिमिटेड थी, यानी कि अबाउट 14 kbps की इक्विवेलेंट इसकी स्पीड थी, जबकि वेब ब्राउजिंग या इंटरनेट एक्सेस के लिए हमें ज़्यादा बेहतर स्पीड चाहिए थी, तो उसके लिए फिर इसमें जो है थोड़ी सी मजीद एक्सटेंशन है जिसको हम कहते हैं सेकंड सप्लाई या 2.5G सिस्टम, उसमें जो है वो GPRS है, एज है, IS-95B है और डिफरेंट जो है वो सिस्टम इसमें जो है वो इवॉल्व हुए। फिर इसके बाद जो है इस डाटा रेट जो है स्टिल इतना ज़्यादा नहीं था कि जो यूज़र के रिक्वायरमेंट से पूरा कर सके, जिससे कि आप जो है वो इंटरैक्टिव वेब सेशन जो है वो इंट्रोड्यूस कर या टेली कॉन्फ्रेंस में इसको यूज़ कर सकें, तो इसलिए जो है वो डाटा रेट को मजीद इन्हांस करने के लिए जो है वो 3G सिस्टम आए। 3G सिस्टम में जो है वो पहले जो है बेसिकली इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन है उसने कोशिश की कि जितने भी डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं इनको जो है वो एक स्टैंडर्ड में जो है वो ले आए, तो लेकिन जो है वो सक्सेसफुल नहीं रहा। इसके लिए जो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन जो स्टैंडर्ड जो बताया वो यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम UMTS था, लेकिन इतना पॉपुलर नहीं हुआ, तो इस तरह से जो दो कैंप्स थे, एक जो थे वो CDMA बेस्ड जो थे 2G के और दूसरा TDMA बेस्ड सिस्टम थे 2G से,
TDMA में जो GSM या IS-136 था, CDMA में जो सिस्टम वो है IS-195 था, तो दोनों के एवोल्यूशन जो एवोल्यूशन पाथ था वो डिफरेंट था। तो 3G में दोनों जो है वो डिफरेंट जो है स्टैंडर्ड के साथ जो उसमें एंटर हुए। एक उसमें जो GSM और IS-136 जो है वो WCDMA में आते हैं, और दूसरा जो है IS-95 और CDMA 2000 में उसकी सूरत में इवॉल्व हुआ 3G में। तो 3G बेसिकली जो है वो स्टार्टिंग फ्रॉम 2000 अंटिल 2005 जो है वो 3G की जो है वो इन सर्विस था। उसके बाद जो है 3G के बाद जो है 2005 ऑनवर्ड जो है फिर 4th generation या बियॉन्ड 3G सिस्टम जो है वो उनके लिए जो है वो एवोल्यूशन स्टार्ट हुई। बेसिकली अब इसमें कोशिश ये की गई कि जितने भी डिफरेंट स्टैंडर्ड्स हैं उनको जो है वो सिंगल स्टैंडर्ड की सूरत में जो है या उनको तमाम स्टैंडर्ड्स को जो है IP के ऊपर जो है वो लाया जाए। तो इसलिए जो नेक्स्ट 4th generation या नेक्स्ट जनरेशन सिस्टम है बेसिकली वो ऑल IP सिस्टम के तौर पे कहलाते हैं। उसमें जो है वो पर्सनल एरिया नेटवर्क्स है या ब्लूटूथ है, ये सारे के सारे सिस्टम जो है बेसिकली IP के ऊपर जो इंटरनेट के ऊपर जो है वो इसको हम यूज करेंगे। तो ये था डिफरेंट जो एवोल्यूशन थी वायरलेस सिस्टम में। अब इसके बाद जो है अब हम ये देखते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट सिस्टम ऑफ द फर्स्ट जनरेशन NMT, उसके जो छोटी सी एक डिटेल जो है इंट्रोडक्टरी डिटेल जो है वो हम इसमें देखते हैं। उनके जो टेक्निकल डिटेल्स हैं बेसिकली उनको हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में जब उनके हर एक सिस्टम के जो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे तब उसकी टेक्निकल डिटेल्स वहाँ पे देंगे। तो अभी जो है इन आज के लेक्चर में हम इनके जो है एक पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन जो है जो कि कॉमन यूजर के लिए एक इंटरेस्टिंग है उनको हम जो है वो आज देखते हैं। NMT जो है वो पहला फुली ऑटोमेटेड जो है सेलुलर सिस्टम था। बेसिकली इसकी जो है वो स्पेसिफिकेशन जो है वो स्टार्ट इसे 1970s में और इन सर्विस जो है 1981 में हुआ था। इसके जो है वो दो स्टैंडर्ड थे, एक NMT 450 है और एक NMT 900। NMT 450 बेसिकली इसके नाम जो है उसके जो फ्रिक्वेंसी बैंड्स हैं जो स्पेक्ट्रम इनको एलोकेट किए गए उनसे करस्पॉन्ड करते हैं। यानी कि NMT 450 जो है 450 MHz बैंड पे जो है वो उसके लिए स्पेसिफिकेशन वो बैंड यूज़ करता है, जबकि NMT 900 जो है वो 900 MHz का बैंड यूज़ करता है। इसमें जो है NMT 900 में ज़्यादा बैंड दी गई जिसकी वजह से इसमें ज़्यादा चैनल जो है वो इसमें सपोर्ट किया गया। इसमें जो सेल का जो साइज है वो 2 किलोमीटर से लेकर 30 किलोमीटर तक जो है वो वेरी करता है। यानी कि अगर आपका जो एरिया है जिसमें कि आप सिस्टम जो डिप्लॉय कर रहे हैं अगर तो बहुत पॉपुलेटेड है अर्बन एरिया है तो उसमें आप जो है सेल का साइज बहुत कम रख सकते हैं। इस तरह से आप क्या कहते हैं कि ज्यादा नंबर ऑफ यूजर जो है वो आप सपोर्ट कर सकते हैं या जो सिस्टम की जो कैपेसिटी जो है वो इन्हांस कर सकते, इसलिए कि आप हर एक अल्टरनेटिव सेल पे या फ्रिक्वेंसी को रियूज कर सकते हैं और जितना एरिया कम होगा उतने ज़्यादा तेज़ी से आप जो फ्रिक्वेंसी को रियूज़ कर सकेंगे। तो इसीलिए जो है ज़्यादा जो पॉपुलेटेड या कंजेस्टेड एरियाज़ हैं उनमें हम सेल का साइज़ जो है वो कम रखते हैं, जबकि जो रूरल एरियाज़ हैं जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम है वहाँ पे हम सेल का साइज़ जो है वो मैक्सिमम रेंज पे रखते हैं, जैसे 30 किलोमीटर है। इसमें भी जो है हैंडसेट से बेसिकली उसकी जो ट्रांसमिशन पावर है वो 1 वाट है, अनलाइक जो प्रीवियस 0th generation सिस्टम जो कि ट्रेडिशनल जो है मोबाइल टेलीफोन सिस्टम थे जिसमें के जो ट्रांसीवर्स थे उनकी जो ट्रांसमिशन पावर जो बहुत ज़्यादा थी इसके मुकाबले में। इसी तरह से जो कार में जो सेट्स यूज होते हैं उनमें जो है वो जो ट्रांसमिशन पावर जो है वो इन जो पेडिस्ट्रियन यूजर्स हैं उनके मुकाबले में उनमें ट्रांसमिशन पावर जो है ज़्यादा उसमें एमिट ज़्यादा पावर से एमिट करते हैं एनर्जी को, वो जो है वो 6 वाट से 15 वाट के दरमियान वेरी करती है। NMT 450 में जो है ये 15 वाट में, जबकि NMT 900 में जो 6 वाट पे जो है वो ये ट्रांसमिशन पावर यूज होती है। इसके बाद इसका जो दूसरा जो इसका जो मेजर डिफरेंस था प्रीवियस एज कम्पेयर टू द प्रीवियस सिस्टम वो था इसका जो है वो ऑटोमेटिक स्विचिंग और डायलिंग और हैंड ओवर। अब पहले जो पुराने सिस्टम थे उसमें ये था कि जब एक यूजर एक सेल से या एक एरिया से दूसरे एरिया में दूसरे जो टावर स्विच करता है तो उसको जो दूसरे टावर के जो फ्रिक्वेंसी जो है वो मैनुअली जो है वो कन्फिगर करना पड़ती थी, तो जिसकी वजह से जो है वो एक आपके जो कॉल में जो ब्रेक वो आ जाती है, आप कंटिन्यूस ट्रांसमिशन जो है वो नहीं यूज़ कर पाते या उसमें कंटिन्यूस ट्रांसमिशन जो आप अचीव नहीं कर सकते। तो ये जो लिमिटेशन थी वो NMT में सॉल्व की गई। इसमें जो ऑटोमेटिकली यूजर जो है एक सेल से दूसरे सेल में जो है वो कॉल हैंड ओवर जो है वो पॉसिबल है। इसका जो एक लिमिटेशन थी NMT के स्टैंडर्ड में वो ये थी कि इसमें कोई सिक्योरिटी जो स्पेसिफिकेशन जो है वो इसमें नहीं डिस्क्राइब की गई थी कि देर वॉज नो सिक्योरिटी एल्गोरिथम स्टैंडर्ड डिफाइंड इन द NMT
कि आपकी डाटा जो ट्रैफिक है वो वॉइस डाटा आपके एज इट इज जो है वो ट्रांसमिट होता है, उसको कोई इनक्रिप्ट नहीं किया जाता। तो इसकी वजह से अगर आप कोई भी एक चैनल स्कैनर ले लें तो चैनल स्कैन करके आप जो है आसानी से जो है वो ट्रांसमिशन को जो है इंटरसेप्ट कर सकते हैं या उनको हेयर कर सकते हैं। तो ये इसका जो मेजर ड्रॉबैक था। दूसरा जो था NMT में एक और जो इसमें जो स्टैंडर्ड जो थोड़ी सी और जो फीचर्स में ऐड किया गया वो था सिंपल डाटा ट्रांसफर मोड, कि इसमें जो डाटा एंड मैसेजिंग जो सर्विस थी वो इसमें ऐड की गई कि आप जो शॉर्ट NMT टेक्स्ट मैसेज जो है वो इसमें जो है वो सेंड कर। लेकिन ये फीचर जो है इतना कमर्शियली जो है वो अवेलेबल नहीं था, ये सिर्फ चंद एक कंट्रीज में जो लेट्स से रशिया में जो ये यूज होता था। तो ये GSM की SMS सर्विस से पहले जो बेसिकली NMT ने ये सर्विस जो है ऑलरेडी इंट्रोड्यूस करवा दी थी। अब आजकल जो है NMT जो है वो इतना जो है वो इस्तेमाल में नहीं रहा। अभी अगर आप देखें तो फिनलैंड में जो है 2002 तक जो ये सिस्टम सस्पेंड किया जा चुका था, जबकि नॉर्वे में जो है दिसंबर 2004 तक ये सिस्टम जो एब्सोल्यूट हो चुका था कि इट वाज सस्पेंडेड एंड इट वाज नो मोर इन यूज। उसके बाद जो है स्वीडन में जो है ये सिस्टम जो है 2007 में जो है सस्पेंड किया गया, दिसंबर 2007 में। तो इसके बाद अगर हम दूसरा नेक्स्ट जो इसकी स्टैंडर्ड देखें वो AMPS बेसिकली जो ये भी FDMA बेस्ड टेक्निक है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में यूज हो रही है। FDMA में आपको जानते हैं जो कि हम पहले डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें हर यूजर को जो है डिफरेंट फ्रिक्वेंसी जो हम एलोकेट करते हैं, तो हर यूजर जो है अलग चैनल पर जो है वो ट्रांसमिशन कर रहा होता है। AMPS सिस्टम बेसिकली 800 MHz बैंड में जो है वो ऑपरेट होता है। अब बेसिकली जो है ये जो बैंड जो है तमाम कंट्रीज में एज इट इज अवेलेबल नहीं है, तो हर कंट्री में जो है वो डिफरेंट बैंड जो इसके लिए एलोकेट, बाद में जो 800 बाद में 900, तो इस तरह डिफरेंट बैंड्स में जो ये ऑपरेट होता है। आप इसमें जो है वो टोटल जो है वो 832 चैनल जो है वो सपोर्टेड है। AMPS बेसिकली फुल डुप्लेक्स सर्विस है जिसमें कि आप साइमल्टेनियसली ट्रांसमिट भी करते हैं या रिसीव भी कर सकते हैं, तो इसलिए हर यूजर को बेसिकली एक अपवर्ड फ्रिक्वेंसी एक डाउनलिंक फ्रिक्वेंसी जो है उसको एलोकेट की जाती है। तो 832 चैनल्स होने का मतलब ये कि आप मैक्सिमम जो है 416 नंबर ऑफ यूजर जो है वो इस पर सपोर्ट कर सकते हैं। इसलिए जो है इसमें जो FDMA होने की वजह से इसके लिए आपको जो ज्यादा नंबर ऑफ यूजर को सपोर्ट करने के लिए आपको बैंडविड्थ भी बहुत ज्यादा चाहिए होती है। एक मेजर जैसे प्रॉब्लम जो अर्ली 1990s में जो इसमें इंट्रोड्यूस हुआ था वो ये था कि इसमें भी लाइक NMT सिस्टम जो है इसमें इंक्रिप्शन या सिक्योरिटी मैकेनिज्म नहीं था, जिसकी वजह से जो है कोई भी इंट्रूडर जो है वो चैनल स्कैन करके किसी भी जो मोबाइल फोन के जो है वो ESN नंबर या इलेक्ट्रॉनिक सर्विस नंबर जो है वो डाटा पैकेट जो है वो उसको जब इंटरसेप्ट कर ले अपने पास कैशे में ले लेता, फिर उसको जब क्लोन करता था। ये ESN नंबर है बेसिकली AMPS में बिलिंग पर्पज के लिए यूज होता था। तो जब आप एक यूजर का जो ESN नंबर आप जब एक्वायर कर लेते हैं तो आप जो उस ESN नंबर को यूज करके आप जो सिस्टम पे जो कॉल जो है वो कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स में जो है सेलुलर कंपनी से इनको जो ऑपरेटर्स को जो है वो इसमें लॉस हुआ था, इसलिए कि उसमें सिक्योरिटी ना होने की वजह से। फिर इसके जो है वो डिफरेंट जो सिस्टम इसके जो रिप्लेस किए गए जो कि हम सेकंड जनरेशन में जिसमें DAMPS है, GSM में है या CDMA बेस्ड टेक्निक है, तो उनको जो हम सेकंड जनरेशन में जो है वो देखेंगे। फिर उसके बाद जो है तीसरा सिस्टम जिसको हम थोड़ा सा देखेंगे वो था टोटल एक्सेस कम्युनिकेशन सिस्टम, जो कि बेसिकली AMPS सिस्टम का वेरिएंट है, मोटोरोला ने जो कि इंट्रोड्यूस कराया था। और ये बेसिकली बास जो यूरोपियन कंट्रीज में जो है वो यूज हो रहा है या हांगकॉन्ग में यूज हो रहा है, जापान में यूज हो रहा है। इस तरह से इसके एक इन्हांस्ड वर्जन था ETAX के नाम से, वो भी बास कंट्रीज में जो है वो यूज हो रहा था। लेकिन ये टैक्स सिस्टम जो है स्टैंडर्ड जो बेसिकली ये भी 2001 तक जो है वो ये एब्सोल्यूट हो चुका था और ये अभी इस्तेमाल में भी नहीं रहा। तो ये था फर्स्ट जनरेशन के कुछ सिस्टम्स के स्पेसिफिकेशंस के इंट्रोडक्शन। अब हम जो है वो सेकंड जनरेशन को स्टार्ट करते हैं कि फर्स्ट जनरेशन की लिमिटेशन बेसिकली क्या थी कि उसमें सिंपल जो है वॉइस कम्युनिकेशन थी। अगर यूजर जो है डाटा ट्रांसफर चाहता है तो उसके लिए सपोर्ट जो है उसमें नहीं थी या है तो बहुत लिमिटेड है, इसलिए कि जितनी भी इसका डिज़ाइन था वो बेस था वो वॉइस डाटा कैपेसिटी के। वॉइस के लिए आपको बेसिकली बहुत कम बैंडविड्थ चाहिए होती है, नॉर्मली जस्ट 3.1 जो है वो किलोहर्ट्ज़ जो है सफिशिएंट होती है। तो इसके लिए आप मैक्सिमम जो डाटा रेट आप अचीव कर सकते थे वो था 14.4 किलोबिट्स पर सेकेंड।
तो इस सिस्टम के इस लिमिटेशन में दूसरा ये था कि एनालॉग सिस्टम था जिसमें कि नॉइज़ ज़्यादा था, कॉल क्वालिटी बहुत जो है वो लो थी। तो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इन लिमिटेशंस को जो है वो रिकवर करने की कोशिश की सेकंड जनरेशन में। तो सेकंड जनरेशन जो है वो प्योरली डिजिटल सिस्टम थे जिसमें कि जो आपके वॉइस डाटा था उसको जो है वो डिजिटाइज्ड फॉर्म में जो है वो ट्रांसमिट करते थे, मॉड्यूलेट करते थे। तो डिजिटाइज्ड फॉर्म में बेसिकली होता है कि आपके जैसा से आप जानते हैं कि एनालॉग डिजिटल सिग्नल का डिफरेंस क्या होता है कि डिजिटल में सिर्फ जो है वो दो लेवल्स होते हैं सिग्नल के, हायर और लोअर। तो सिग्नल आपका दो लेवल्स में जो है वो चेंज करता है, शिफ्ट करता है, इसलिए हमें कहते हैं कि ये डिस्क्रीट सिग्नल्स हैं। जबकि दूसरा जो एनालॉग है वो कंटिन्यूस सिग्नल है कि सिग्नल जो है वो किसी भी लेवल पर जो है वो चेंज हो सकता है, जबकि ये डिसकंटिन्यूस सिग्नल्स कहलाते हैं। तो इसके वजह से अब नॉइस जब भी अपीयर होता है तो हमारे जो सिग्नल के लेवल जो है वो कम जाता है तो उससे फर्क नहीं पड़ता, इसलिए कि हम जो है उस सिग्नल को या तो लो कंसिडर करते हैं या हाई कंसिडर करते हैं, अनलेस के नॉइस बहुत ज़्यादा हो जाए कि लो को हाई कर दे या हाई को लो कर दे। तो इस वजह से हम जो इसमें जो नॉइज़ के अगेंस्ट इम्यूनिटी है वो इसमें ज़्यादा है। दूसरा ये कि एनालॉग सिस्टम जो फर्स्ट जनरेशन सिस्टम थे उसमें जो मल्टीपल एक्सेस टेक्निक यूज होते थे वो एफ डी एम में कंसीडरिंग डुप्लेक्स, जबकि ये जो सिस्टम थे बेसिकली ये जो है टी डी एम ए की बेस्ड पे जो है वो डिज़ाइन किए गए थे, यानी कि टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस और फ्रिक्वेंसी डिवीजन डुप्लेक्सिंग, कि हर चैनल को जो है डिफरेंट टाइम स्लॉट्स में जो आप डिवाइड कर सकते हैं और फिर हर यूजर जो है वो जैसे कि पूरा चैनल अक्वायर करे या उसको कैप्चर करे वो चैनल जो है मल्टीपल यूजर्स में डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ स्लॉट्स जो है उतने यूजर्स में जो उसको डिवाइड जो है वो कर लेते हैं। अब इसको जो है जिस तरह से पहले बताया कि हम दो मेन कैटेगरीज हम डिवाइड कर सकते हैं, एक है टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस टीडीएमए बेस्ड सिस्टम, दूसरा है कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस सिस्टम। तो टीडीएमए में जो है वो दो सिस्टम आते हैं, एक है जीएसएम ग्लोबल सिस्टम मोबाइल और दूसरा है आईएस 136 स्टैंडर्ड। जीएसएम स्टैंडर्ड बेसिकली जो है मोस्टली जो यूरोपियन कंट्रीज में जो है वो यूज हो रहा था, जबकि आईएस 136 जो है वो अमेरिका में यूज हो रहा है। जब ये जो है बेसिकली एएमपीए सिस्टम की ही इन्हांस्ड फॉर्म है या उसकी डिजिटल फॉर्म है, इसको हम बात कर डिजिटल एएमपीए सिस्टम भी कहते हैं या समटाइम इसको टीडीएमए सिस्टम के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये थे दो टीडीएमए बेस्ड सिस्टम। इस तरह से जो सीडीएमए बेस्ड सिस्टम है वो है आईएस इंटरिम स्टैंडर्ड 95 आईएस 95, इसको सीडीएमए 1 भी कहते हैं और ये जो है अमेरिका में या सम पार्ट्स ऑफ एशिया में ये सिस्टम जो है बेसिकली यूज होता है। ये जो है वो स्प्रेड स्पेक्ट्रम टेक्निक की बेस पे जो है वो ऑपरेट होता है। इसी तरह से आईएस 136 में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन के साथ जो एक और सिस्टम है वो पैसिफिक डिजिटल सेलुलर जो कि जापान में जो एक्सक्लूसिवली यूज होता है। ये थे डिफरेंट सिस्टम जो कि सेकंड जनरेशन में आते हैं। अब डिजिटल सेलुलर नेटवर्क्स में जो है वो कैपेसिटी सिस्टम की जो कैपेसिटी थी वो इन्हांस की गई। कैपेसिटी से मुराद ये है कि हायर नंबर ऑफ यूजर्स जो है वो इस पर सपोर्ट किए जाए। वो जो ज़्यादा नंबर को सपोर्ट करने के बेसिकली जो है वो उसके दो फैक्टर जिनकी वजह से हम कहते हैं कि ज़्यादा नंबर ऑफ यूजर्स हम सपोर्ट कर सकते हैं। एक तो ये थे कि डिजिटल डाटा होने की वजह से डिजिटल वॉइस डाटा में कन्वर्जन के बाद जो है डाटा को जो हम कंप्रेस कर सकते हैं और मल्टीप्लेक्सिंग से जो आप इफेक्टिवली जो है वो डाटा का जो है वो ट्रांसमिट कर सकते हैं। इस तरह से लार्जर नंबर ऑफ यूजर को जो आप पैक करके आप स्मॉलर चैनल्स में जो आप उसको ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो इस तरह से कंप्रेशन मल्टीप्लेक्सिंग के साथ जो आप ज़्यादा जो है वो चैनल सिस्टम की कैपेसिटी जो है वो बढ़ा सकते हैं। दूसरा फैक्टर इसमें था कि इसमें जो ट्रांसमिशन पावर जो एमिट होती थी वो उसमें स्टैंडर्ड में जो है वो कम रखी गई। इससे क्या हुआ कि पहले जो एक लार्ज एरिया था उसके आप छोटे सेल्स में जो आप डिवाइड ज़्यादा कम सेल एरिया में डिवाइड कर सकते हैं, जिसकी वजह से कि आप कम एरियाज में होने की वजह से आप कैसे की रीयूजबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है, जिससे हम ज़्यादा यूजर्स को जो है वो सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से दो फीचर्स हम चैनल कैपेसिटी बढ़ा सकें, लेकिन इसके साथ इसके एडवांटेजेस क्या हैं? इसके कम पावर ट्रांसमिशन की वजह से पहला एडवांटेज है इसका ये है कि बैटरी जो है ज़्यादा लंबे अरसा के लिए जो है वो यूज़ हो सकती है, और ना सिर्फ ज़्यादा टाइम के लिए बल्कि बैटरी का जो साइज़ है वो कम हो गया। तो इस तरह से बैटरी का साइज़ कम होने की वजह से आपका जो मोबाइल हैंडसेट का जो वेट है वो भी कम हो गया। दूसरा इसमें यह था कि डिजिटल इनकोडिंग या डिजिटाइज वॉइस की होने की सूरत में हम जो है डिफरेंट जो है वो एरे चेकिंग टेक्निक्स जो है वो उस पर जो इम्प्लॉय कर सकते हैं, जिससे ना सिर्फ वॉइस की क्वालिटी बेहतर हो सकती है बल्कि आप जो है वो
नॉइज नॉइज को कम से कम जो वो रख सकते हैं। तो जो डायनामिकली जो नॉइज आपके कॉल पे जो इफेक्ट होता है उसको आपने मिनिमाइज कर दिया। आप इसमें जो डिजिटल डेटा सर्विस जो है वो इसमें सपोर्ट की गई। डिजिटल डेटा सर्विस मुराद ये है कि आप शॉर्ट मैसेज टेक्स्ट है या ईमेल है या लिमिटेड वेब ब्राउजिंग जो है वो इसमें जो है वो अवेलेबल है। तो इस तरह से जो है ये फीचर जो कि पिछले सिस्टम एनालॉग सिस्टम में अवेलेबल नहीं था। इसमें जो एक चौथा जो एडवांटेज का है कि जो पिछले सिस्टम में सिक्योरिटी नहीं थी, डाटा इंक्रिप्शन नहीं थी, वो सिक्योरिटी में जो इसकी स्पेसिफिकेशन में जो है वो इसमें डाली गई। तो जिससे स्कैनर्स के जो है इस चैनल को स्कैन करना जो है वो ज्यादा मुश्किल हो गया। नॉट इम्पॉसिबल बट इट इज हार्डर टू स्कैन एनी चैनल ऑफ डिजिटल सिस्टम। तो ये थे इसके एडवांटेजेस। अब इसमें जो सबसे पहला सिस्टम अगर हम उसके जो जो डिफरेंट स्पेसिफिकेशन देखें GSM की, ग्लोबल सिस्टम मोबाइल की, तो उसमें जो है आप देखेंगे कि ये जो है इतना सक्सेसफुल रहा है कि तकरीबन 2.27 बिलियन मोबाइल यूजर जो है वर्ल्ड वाइड एग्जिस्ट करते हैं अक्रॉस मोर देन 212 कंट्रीज। और इसके जो 81% ऑफ द टोटल मोबाइल मार्केट के जो शेयर्स हैं वो GSM के पास हैं। और यह इसका 29% ऑफ द ग्लोबल पॉपुलेशन के जो पास जो है वो GSM स्टैंडर्ड को से जो कंपेटेबल सेट्स है वो उनको यूज कर या GSM ऑपरेटर्स को जो है वो उस पर सर्विस ले रहे हैं। तो इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि GSM जो है वो कितना पॉपुलर रहा है सिस्टम। और दूसरा जो इतने ज्यादा वाइडली यूज होने की वजह से है, बहुत से मालिक में अवेलेबल होने की वजह से है, रोमिंग की सर्विस जो है वो इसमें बहुत ज्यादा जो है वो सूटेबल है कि यूजर जो है एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाता है लेकिन स्टिल जो है वो कनेक्टेड रहता है। तो इस तरह से ज्यादा बेहतर अंदाज में आपको जो रोमिंग सर्विस जो है वो वर्ल्ड वाइड जो अवेलेबल है। इस ये जो है TDMA बेस्ड सिस्टम है जो कि जिसमें के 8 स्लॉट्स जो है वो डिफाइन की गई हैं कि एक चैनल पे जो 8 स्लॉट्स हैं या कह सकते हैं कि आप एक चैनल को जो है वो 8 लॉजिकल चैनल्स में जो है डिवाइड कर सकते हैं। तो एक चैनल पे इस तरह से आप जो है वो 8 यूजर्स को जो है सपोर्ट कर सकते हैं। इसमें जो फ्रेम की जो लेंथ है 4.615 मिलीसेकंड है, यानी कि जो डाटा फ्रेम जो कि हम पहले कह चुके हैं कि कितने टाइम के लिए डाटा जो है एक यूजर जो है वो ट्रांसमिट कर सकता है वो जो टाइम है वो बेसिकली 4.615 मिलीसेकंड है। इसके बाद चैनल डाटा रेट है इसमें वो 270 किलोबिट्स पर सेकेंड है। और इसमें जो बैंड यूज होते हैं वो डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट है, इसलिए कि इसके इंट्रोडक्शन के बाद जो वो जो बैंड जो इनिशियली जो इसमें डिफाइन किया गया स्टैंडर्ड में, लेट्स से 900 मेगाहर्ट्ज बैंड और 18 मेगाहर्ट्ज के बैंड जो कि स्टैंडर्ड में डिफाइन किए गए थे वो बास कंट्रीज में अवेलेबल नहीं थे। तो उसकी वजह जो है लेट्स से यूनाइटेड स्टेट्स में इसके जो अल्टरनेटिव बैंड जो है उसके यूज होता है वो 850 मेगाहर्ट्ज और 1900 मेगाहर्ट्ज का बैंड जो है वो GSM के लिए स्पेसिफाई किया गया है। यूनाइटेड स्टेट्स एंड कनाडा दोनों कंट्रीज में जो है ये बैंड यूज होते हैं। इसमें जो बैंड विड्थ है आपकी अवेलेबल वो 25 मेगाहर्ट्ज बैंड है और इस 25 मेगाहर्ट्ज को जो है 124 चैनल्स में डिवाइड किया गया है। तो GSM में जो है एक वक्त में जो है 124 डिफरेंट बैंड अवेलेबल हैं, या अगर चूंकि एक यूजर दो फ्रिक्वेंसी यूज करता है तो इसको हम कह सकते हैं कि हम जो है वो एक सेल में मैक्सिमम जो है वो 62 यूजर्स जो है वो सपोर्ट कर सकते हैं, इसलिए कि दो फ्रिक्वेंसी, एक अपलिंक फ्रिक्वेंसी एक डाउनलिंक फ्रिक्वेंसी जो है वो यूज होती है। इसके जो बैंड है लेट्स से अगर 900 मेगाहर्ट्ज में देखें तो इसमें जो फ्रिक्वेंसी जो बैंड एलोकेट किया गया है वो है 890 to 915 मेगाहर्ट्ज, ये है अपलिंक बैंडविड्थ। जबकि जो डाउनलिंक बैंड है वो बेसिकली 935 to 960 मेगाहर्ट्ज बैंड अवेलेबल है। इसी तरह से दूसरे सिस्टम है लेट्स से IS-136 या इसको हम डिजिटल AMPS सिस्टम भी कहते हैं। इसमें जो है वो एज कम्पेयर टू GSM सिस्टम जो कि 8 स्लॉट TDMA बेस्ड सिस्टम है, ये बेसिकली 3 स्लॉट TDMA सिस्टम है जिसमें कि एक चैनल में को हम जो है वो 3 स्लॉट्स में डिवाइड करते हैं या एक चैनल में मैक्सिमम जो है वो 3 यूजर्स जो है वो एलोकेट किए जा सकते हैं। ये जो है साउथ एंड नॉर्थ अमेरिका में यूज होता है सिस्टम, ऑस्ट्रेलिया में है, चाइना में है, तो ये बाज कंट्रीज में ये सिस्टम जो यूज होता है। इसमें जो चैनल की जो बैंडविड्थ है वो 30 किलोहर्ट्ज़ है, GSM में 200 किलोहर्ट्ज़ है जबकि इसमें जो है वो 30 किलोहर्ट्ज़ है। तो जिससे हम पहले लेक्चर में कुछ कह चुके हैं कि
शैनन के कैपेसिटी फार्मूला कि जितने बैंडविड्थ ज़्यादा होगी उतना ही डेटा रेट आप ज़्यादा अचीव कर सकते हैं। अब चूंकि जीएसएम में ज़्यादा बैंडविड्थ है जो कि 200 किलोहर्ट्ज़ है, तो उसमें जो है वो आईएस 136 सिस्टम की निस्बत जो है वो ज़्यादा डेटा रेट हम अचीव कर सकते हैं। इसमें जो बैंडविड्थ है वो एक चैनल की जो बैंडविड्थ है वो 30 किलोहर्ट्ज़ है। इसमें जो फ्रिक्वेंसीज बैंड इसमें एलोकेट किए गए आईएस 136 के लिए वो हैं 824 टू 849 मेगाहर्ट्ज़ और दूसरा है 869 टू 894 मेगाहर्ट्ज़। तो ये जो है बैंड इसके लिए एलोकेट किया गया है। इसके बाद जो तीसरा सिस्टम बेसिकली जो जापान में एक्सक्लूसिव यूज होता है वो है पैसिफिक डिजिटल सेलुलर पीडीसी सिस्टम। ये जो है बेसिकली जापानीज वर्जन है आईएस 136 का। इसमें जो बैंडविड्थ की चैनल है वो 25 किलोहर्ट्ज़ है और जो डेटा रेट जो चैनल डेटा रेट अवेलेबल है इसमें वो 11.2 किलोबिट्स पर सेकंड है और ये है फुल चैनल में 3 स्लॉट में। ये अगर हम इसको 6 स्लॉट्स में जब डिवाइड कर लें इसमें जो है दो ऑप्शन अवेलेबल है, या 3 स्लॉट टीडीएम में या 6 स्लॉट सीडीएम में। तो 3 स्लॉट सीडीएम में जो है 11.2 किलोबिट्स पर सेकंड डेटा रेट अवेलेबल है। जब उसको स्लॉट का जो ड्यूरेशन अगर आप कम कर दें या उसको 6 स्लॉट्स में डिवाइड कर लें तो फिर डेटा रेट जो आपका कम हो जाता है जो कि 5.6 किलोबिट्स पर सेकंड डेटा रेट हो जाता है कम होके। ये जो है 800 मेगाहर्ट्ज बैंड में ऑपरेट होता है। इसके लिए डाउनलिंक फ्रिक्वेंसी एलोकेट की गई है वो 810 टू 888 मेगाहर्ट्ज, जबकि अपलिंक फ्रिक्वेंसी जो 893 मेगाहर्ट्ज से लेकर 958 मेगाहर्ट्ज तक अवेलेबल है। और इसमें जो नंबर ऑफ चैनल्स हैं वो एज कम्पेयर टू आईएस 136 जो है वो ज्यादा नंबर ऑफ चैनल्स हैं इसमें सपोर्टेड हैं। इसी तरह से ये एक दूसरे बैंड में भी ऑपरेट होता है, ये 1.5 गीगाहर्ट्ज बैंड में। उसमें जो डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी जो है इसकी 1477 मेगाहर्ट्ज से लेकर 1501 मेगाहर्ट्ज तक है, जबकि अपलिंक फ्रीक्वेंसी जो है इसकी 1429 मेगाहर्ट्ज से 1453 मेगाहर्ट्ज के बैंड में ये यूज होता है। तो ये हैं दो। अब तीसरा था जो सिस्टम आईएस 95 है, या इसको हम सीडीएमए 1 भी कहते हैं, या अमेरिका में इसको सिंपल जो है सीडीएमए के नाम से जाना जाता है। ये सीडीएमए बेस्ड टेक्निक है, जो सीडीएमए बेस्ड मल्टीपल एक्सेस टेक्निक है एज कम्पेयर टू टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। इसमें जो है वो एक चैनल पे बेसिकली 64 यूजर्स जो है वो सपोर्ट कर सकता है। ये 64 यूज सपोर्ट करने का मतलब ये है कि हम 64 डिफरेंट ऑर्थोगोनल कोर्स जो है वो डिफाइन कर सकते हैं इस चैनल के लिए। इसलिए कि जितने ज़्यादा हम कोड डिफाइन कर सके उतने ही ज़्यादा नंबर ऑफ चैनल जो है बढ़ जाते हैं। अब लेकिन इसके जो स्प्रेडिंग लिमिटेशन की इसमें क्योंकि बैंडविड्थ उतनी ज़्यादा नहीं है तो लिमिटेड बैंडविड्थ की वजह से जो है हम ज़्यादा स्प्रेडिंग नहीं कर सकते। जब ज़्यादा स्प्रेडिंग नहीं कर सकते तो जो नंबर ऑफ चिप्स जो हम एक बिट के अगेंस्ट ट्रांसमिट करते हैं वो जो है वो कम होती हैं, तो उस वजह से कम जो ऑर्थोगोनल कोड्स इसमें अवेलेबल हैं। तो इसमें जो 64 कोड्स अवेलेबल हैं इसके लिए हम वॉश कोड्स भी उसको हम कहते हैं। इसके लिए चैनल बैंडविड्थ 1.25 मेगाहर्ट्ज़ है और ये जो है नॉर्थ अमेरिका कोरिया जापान में इनमें जो है वो यूज़ हो रहा है। और इसमें जो चैनल रेट है इसको हम जो है जैसे बिट्स पर सेकंड कहें इसको हम जो है सीडीएमए बेस्ड सिस्टम में इसलिए हम इसको कहते हैं इसका चैनल रेट है वो 1.2288 मेगा चिप्स या मिलियन चिप्स पर सेकंड है। अब इन डिफरेंट सिस्टम के इंट्रोडक्शन के बाद अगर हम इनकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा करें कि दुनिया में जो है कौन कौन से सिस्टम जो है वो ज़्यादा पॉपुलर हैं या उसके नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स जो है वो कितने ज़्यादा हैं, तो इस चीज़ से हमें अंदाज़ा हो जाएगा कौन सा सिस्टम कितना सक्सेसफुल है। तो इसके लिए हमने जो कुछ स्टैटिस्टिक्स हमने इकट्ठे किए हैं जीएसएम की वेबसाइट से। अगर आप इस स्लाइड में देखें तो आप देखेंगे कि टोटल जो वर्ल्ड में जो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं वो हैं अबाउट 2.8 बिलियंस। इन 2.8 बिलियन सब्सक्राइबर्स में से जो जीएसएम ने जो मार्केट कैप्चर की है वो है 2.278 बिलियन, जो कि 80.5% ऑफ द टोटल मोबाइल यूजर्स बनता है। तो ये कि बहुत बड़ी अमाउंट है एज कम्पेयर टू अदर सिस्टम। अगर आप जो है डब्ल्यू सी डी एम ए वाइड बैंड सी डी एम ए सिस्टम जो कि हम थर्ड जनरेशन में हम डिस्कस करेंगे उसमें देखें जो कि अभी इवॉल्व हो रहा है जो कि अभी पॉपुलर हो रहा है तो उसमें जो है सिंपली 114 मिलियन यूजर्स हैं जो कि 4% ऑफ टोटल मोबाइल मार्केट बनता है। इस तरह सीडीएमए सिस्टम जो कि आईएस 95 है बेसिकली वो 18 मिलियन है या 0.6%, बहुत जो है वो नॉमिनल सी फिगर है। इस तरह उसके बाद जो नेक्स्ट जनरेशन में इसकी जो एवोल्यूशन थी वो सीडीएमए 1X है, उसमें 289 मिलियन यूजर्स हैं, 10.2% सेकेंड लार्जेस्ट फिगर्स इन द मोबाइल मार्केट।
तीसरा है CDM में 1xEVDO, ये 57 इसके 57 मिलियन यूजर्स हैं, 2% बनते हैं, ये भी स्टिल जो है वो भी इंट्रोड्यूस हो रहा है। उसके बाद TDMA सिस्टम हैं जो कि हमका IS-136 बेसिकली, उसको हम TDMA के तौर पे जानते हैं, तो उसके जो यूजर्स हैं वो 16 मिलियन हैं, जस्ट 0.6% है। इससे अंदाजा कर सकते हैं कि ये कितना पॉपुलर सिस्टम नहीं रहा। इसका जो PDEC जो जापान में यूज हो रहा है उसके 27 मिलियन यूजर्स हैं, जस्ट 1% ऑफ द टोटल मोबाइल मार्केट। IDEN उसके 26 मिलियन यूजर्स हैं, जस्ट 0.9%। सो एनालॉग सिस्टम जो कि सिर्फ 2.5 मिलियन यूजर रह गए हैं, जो कि इनिशियल सिस्टम था, इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि सिस्टम जो है तकरीबन जो है वो सस्पेंड हो चुका है, इट इज़ नो मोर इन यूज। तो ये था इनका टोटल जो है वो नंबर ऑफ यूजर्स के बारे में। इससे आप अंदाजा करते हैं कि GSM जो है वो कितना सक्सेसफुल रहा है मोबाइल मार्केट में। इसी तरह से अगर आप टॉप 10 ग्रोइंग कंट्रीज जो कि GSM टेक्नोलॉजी को यूज कर इसको अडॉप्ट कर रहे हैं उसके अगर आप देखें अनटिल द एंड ऑफ फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2007, तो उसमें आप देखेंगे कि चाइना में जो नंबर ऑफ GSM यूजर्स थे वो 18 मिलियन यूजर्स हैं। उसके बाद इंडिया में है नंबर ऑफ GSM यूजर्स वो 13.728 मिलियंस ऑफ यूजर्स। उसके बाद पाकिस्तान है, पाकिस्तान में जो है नंबर ऑफ GSM यूजर्स जो है वो अबाउट 7.662 मिलियंस हैं, जो कि हाफ ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान है ऑलमोस्ट। इंडोनेशिया में है 5.394 मिलियन यूजर्स, ईरान में है 5.135 यूजर्स एंड सो ऑन। तो इस तरह डिफरेंट कंट्रीज में इससे अंदाजा कर सकते हैं कौन सा कंट्री ने GSM को ज्यादा तेजी से जो अडॉप्ट कर रहा है। इसके अगर आप ग्राफ की सूरत में देखें तो इससे भी आप देख सकते हैं कि GSM में जो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं वो मच मच लार्जर देन ऑल अदर सिस्टम्स। ये था इन डिफरेंट सिस्टम के जो है वो सक्सेस के बारे में कि कौन सा सिस्टम जो है वो कितना सक्सेसफुल रहा है। तो ये सेकंड जनरेशन सिस्टम को हमने थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कस किया। अब अगर आप आज के लेक्चर अगर हम जो है समराइज करें तो हम देखेंगे कि हमने जो है सबसे पहले एनालॉग सिस्टम को डिस्कस किया कि एनालॉग सिस्टम बेसिकली उनकी ज़रूरत क्यों महसूस की गई। पहले जो ट्रेडिशनल आपके जो मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज थी उनमें जो कैपेसिटी जो है वो कम थी यूजर्स को सपोर्ट करने की, या उसमें बहुत से ऑपरेशन जो मैनुअल थे, लेट्स से हैंड ओवर ऑपरेशन जो मैनुअल था, तो उस तरह की चीज़ों को जो अवॉइड करने के लिए जो एनालॉग सिस्टम डेवलप किए गए। उसमें जो है हमने जो तीन मेन जो है वो सिस्टम डिस्कस किए हैं। अब फर्स्ट जनरेशन में जो सेलुलर सिस्टम है वो एनालॉग सिस्टम है, उनमें हमने जो वो तीन मेन सिस्टम जो है वो ब्रीफली जो इनको इंट्रोड्यूस करवाए, एक है NMT नॉर्डिक मोबाइल टेलीकॉम जो कि नॉर्डिक कंट्रीज में यूज़ हो रहा है। उसके बाद एडवांस्ड मोबाइल फोन सिस्टम AMPS सिस्टम जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में यूज़ हो रहा है, और तीसरा जो मेन था टोटल एक्सेस कम्युनिकेशन सिस्टम जो कि यूनाइटेड किंगडम UK में, या उसका जो मॉडिफाइड वर्जन जैपनीज टोटल एक्सेस कम्युनिकेशन सिस्टम जापान में यूज़ हो रहा है। ये तीन एनालॉग सिस्टम थे। फिर जो हमने उसके जो एवोल्यूशन थी सेकंड जनरेशन में कि एनालॉग से हम डिजिटल सिस्टम पे आए, डिजिटल सेलुलर नेटवर्क्स पे, उसमें जो वॉइस जो थी एनालॉग में जो डिजिटाइज्ड फॉर्म में जो ट्रांसमिट करते थे, उसमें हमने जो है वो चार मेन सिस्टम डिस्कस किए हैं। एक GSM है, GSM इसके TDMA बेस्ड टेक्निक है जिसमें कि 8 टाइम स्लॉट्स एक चैनल में 8 टाइम स्लॉट्स जो सपोर्ट करता है। दूसरा उसमें IS-136 इंटरनल स्टैंडर्ड 136 जिसमें जो कि 3 स्लॉट बेस्ड TDMA टेक्निक है, और तीसरा PDC पैसिफिक डिजिटल सेलुलर जो कि जापान में यूज़ हो रहा है, और फिर चौथा जो IS-995 ये बेसिकली CDMA बेस्ड टेक्निक है जो कि इसको जो हम CDMA कहते हैं या CDMA-1 के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये थी 4 डिफरेंट टेक्निक्स, 4 डिफरेंट स्टैंडर्ड्स एयर इंटरफेस जो कि सेकेंड जनरेशन में यूज़ हो रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने जिनका सिंपल जो एक ओवरऑल ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखा है, इनके जो मजीद टेक्निकल डिटेल्स हैं वो इंशाल्लाह हम जो एवोल्यूशन के इंट्रोडक्शन के बाद जो है उनकी टेक्निकल डिटेल्स एक वन बाय वन देखेंगे, और इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में जो हम देखेंगे कि 2G स्टैंडर्ड जो कि स्टिल के हाई डाटा रेट को सपोर्ट नहीं करता, उसको मजीद इवॉल्व किएगा 2.5G में, उसके बाद 3G में, 3G के बाद 4th generation सिस्टम में। तो इन डिफरेंट जो नेक्स्ट जनरेशन हैं उनको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच, सी यू नेक्स्ट लेक्चर, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।